अरे बाप रे बाप, ये पागल लड़का अपने फोन के पीछे छोटे स्पीकर को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का स्पीकर को घुमा रहा है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के पीछे खरबूजे को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की खरबूजे को फाड़ रही है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का लड़की भी अपने फोन के सामने कुछ ऐसा करने लगते हैं जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक कमेंट करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ से ज्यादा लड़कियों को पसंद करते हैं वह कृपया इस वीडियो से दूर ही रहे। और अंत में ये पागल लड़का लड़की कुछ ऐसा करने लगते हैं जैसे मानो ये लड़के लड़की को उठा रहे हैं। मतलब ऑसम यार।